ये देखिए ये पूरा फुल हो रहा है। अभी हम हाथ से थोड़ा उसको ऊपर उठा रहा है तो ये पूरा फुल हो रहा है, देख सकते हैं। अभी हम नीचे करेगा तो ये पूरा डाउन हो जाएगा। ये है होंडा का i10 देख सकता है, और इसका क्लस्टर मीटर में फ्यूल का जो इंडिकेट है वो नहीं हो रहा है। फ्यूल कितना है कितना नहीं है वो कुछ भी नहीं दिखा रहा है। तो अभी हम लोग इसका फ्लोट को लेंगे, देख सकते हैं फ्लोट इसका सीट का नीचे में होता है, और इसका जितना बोल्ट है अभी सब निकाल दिया है, खोल दिया। अभी हम लोग इसको बाहर निकालेंगे, उसके बाद देखेंगे इसका प्रॉब्लम क्या है। तो बना रहे वीडियो में। तो देख सकते हैं अभी हम लोग मोटर का असेंबली पूरा बाहर निकल दिया है, और ये फ्यूल इंडिकेट करते हैं, देख सकते हैं। इसको फ्लोट बोलता है, पेट्रोल यहाँ में जाके बैठता है। अभी हम लोग मोटर असेंबली को बाहर निकाल के लेके आ गया है। अभी हम लोग उसको देखेंगे क्या प्रॉब्लम। जो प्रॉब्लम था, जो फ्यूल नहीं दिखा रहा था, तो इसका प्रॉब्लम इसका ही था। ये जगह पे इसका सोल्डिंग टूट गया, देख सकते हैं। अभी हम लोग सोल्डिंग कर दिया ये जगह पे, और ज़्यादातर ये जो जगह में कार्बन बैठ जाता है, जब आयरन आता है, कचरा बैठ जाता है, उसकी वजह से भी कभी कभी काम नहीं करता है। तो अभी हम ये सब सफ़ा कर दिया, और ये टूटा हुआ था इसको भी हम लोग सोल्डिंग कर दिया। और अभी देखते हैं ये काम कर रहा है या नहीं कर रहा है। तो देख सकते हैं अभी इग्निशन ऑफ है, तो अभी हम करते हैं ऑन। तो देख सकते हैं अभी काम कर रहा है। ये पूरा फुल हो गया क्योंकि वो पूरा ऊपर है। तो अभी ये पूरा ऊपर है इसलिए फुल हो गया। तो अभी हम थोड़ा डाउन करेगा तो उधर से स्टिक भी थोड़ा कमती हो जाएगा। देख सकते हैं अभी इसका हम पूरा नीचे कर दिया, इस वजह से एक स्टिक दिखाई दे रहा है। यहाँ पे एक स्टिक है, देख सकते हैं। अभी हम उसको पूरा ऊपर उठाएगा तो देखिएगा ये पूरा फुल हो जाएगा। ये देखिए ये पूरा फुल हो रहा है। तो अभी हम हाथ से थोड़ा उसको ऊपर उठा रहा है तो ये पूरा फुल हो रहा है, देख सकते हैं। अभी हम नीचे करेगा तो ये पूरा डाउन हो जाएगा स्टिक। फिर से उठाएगा वो पूरा फुल हो जाएगा। ऐसे पूरा फुल हो रहा है, नीचे लाने से फिर से कमती हो रहा है। तो भाई फाइनली प्रॉब्लम तो इसका ही था। तो अभी हम इसको फिर से डाल देगा इसका जगह पे, तो प्रॉब्लम तो सॉल्व हो गया। तो आपका गाड़ी में यदि ऐसे प्रॉब्लम हो रहा होने से तो आप उसको एक बार चेक कर लीजिए। ज़्यादातर यहाँ पे गंदा लगने की वजह से काम नहीं करता है, या तो यहाँ पे जो तार रहता है उसमें भी कार्बन लग जाता है, उसकी वजह से भी काम नहीं करता है। अभी हम इसको फिर से टाइट कर दिए उसका जगह पे, और अभी मेरा काम भी हो गया ख़त्म।